हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक इन माय यूट्यूब चैनल। आज के वीडियो में हम एक गेम ऐप क्रिएट करने वाले हैं जिसका नेम है कार रेसिंग। चलिए स्टार्ट करते हैं। You're a superhero. तो सबसे पहले यहाँ से हम अपने सोर्स कोड को ओपन कर लेते हैं। ये हमारा सोर्स कोड है। ये कोड मेनली पेड है और इसके लिए आपको इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट करना होगा। तो यहाँ पे पहले इसको हम एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं इस जिप फॉर्मेट को। ओके पर क्लिक कर देंगे और हमारा जो सोर्स कोड होगा यहाँ पे एक्सट्रैक्ट हो जाएगा। इसको ओपन कर लेंगे और ओपन हो जाने के बाद यहाँ पे हमें कुछ इस टाइप का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इसको भी ओपन कर लेंगे और जहाँ पे भी आपको रखना है सोर्स कोड को वहाँ पे आप रख लीजिए। रख लेने के बाद यहाँ पर हम सिंपल सा इसके पाथ को कॉपी कर लेंगे। इसके बाद से यहाँ पे एंड्रॉयड स्टूडियो को ओपन कर लेना है और ओपन हो जाने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा लेटेस्ट वर्जन डॉल्फिन 2021.3.1 है। तो आपको जो भी वर्जन अपडेट करना है, हो सकता है कुछ टाइम के बाद अपडेट हो जाए, तो आप उसको अपडेट कर लीजिए और उसके बाद यहाँ पे ओपन कर लेना है। ओपन हो जाने के बाद यहाँ पे इसका जो डेमो है, डेमो भी आप देख सकते हैं। तो यहाँ से हमारा एंड्रॉयड स्टूडियो ओपन हो चुका है। आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ प्रोजेक्ट शो होके आ रहे हैं। तो जितना भी आप प्रोजेक्ट क्रिएट किए रहेंगे वो यहाँ पे शो होके आ जाएगा। अदरवाइज फर्स्ट टाइम है तो कोई भी प्रोजेक्ट यहाँ पे शो नहीं होगा। यहाँ पे सिंपल से आपको इतने सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। अगर आपने फ्लटर किया हुआ है तो सेटअप किया है तो आ जाएगा, अदरवाइज बस दो ऑप्शन मिलेंगे। आपको सिंपल से यहाँ पे ओपन पर क्लिक कर देना है और यहाँ पे जो लोकेशन है, जो मैंने लोकेशन को कॉपी किया था, यहाँ पर सिंपल सा पेस्ट कर देंगे जहाँ पे भी हमने सोर्स कोड को रखा हुआ है कुछ इस टाइप्स में। अदरवाइज एक चीज़ और है, यहाँ पे जो सारे सोर्स कोड है आप सिंपल सा कंट्रोल सी सारे कोड को यहाँ पे कॉपी कर लेंगे और इसके बाद हम यहाँ पे रख लेते हैं, ठीक है। न्यू फोल्डर बना लेते हैं और यहाँ पे हम लिख लेते हैं जो भी अपने प्रोजेक्ट का नेम लिखना चाहते हैं। तो मेरे प्रोजेक्ट का नेम है यहाँ पे कार रेसिंग। ओपन करेंगे और यहाँ पर पेस्ट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ से हमारा नेम चेंज हो गया। बस प्रोजेक्ट का यहाँ पर नेम सिंपल सा कॉपी कर लेंगे और यहाँ पर हमें कंट्रोल ए, इसको यहाँ पे हम ऐड कर देंगे, ठीक है। अगर फर्स्ट टाइम नहीं आता तो आपको दोबारा यहाँ पे हम पेस्ट कर देंगे तो यहाँ पे आ जाता है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे हमें कार रेसिंग, ये रहा हमारा प्रोजेक्ट का लोकेशन और यहाँ पे सारे लोकेशन यहाँ पे आ चुके हैं। इसके बाद यहाँ पर सिंपल सा है, इस पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है एंड यहाँ पर ओके पर क्लिक कर देंगे। ट्रस्ट प्रोजेक्ट। तो हमारा सोर्स कोड होगा यहाँ पे हमारा इंपोर्ट होना स्टार्ट हो जाएगा और थोड़ा सा वेट कर लेंगे जब तक कि हमारा सोर्स कोड इंपोर्ट हो रहा है। इसमें मेनली आपको अपने नेट को ऑन रखना है। अगर नेट आपका ऑन नहीं रहेगा तो यहाँ पे एरर शो होके आएगा। तो जब भी आप कोई भी सोर्स कोड होता है आप उसको इंपोर्ट करते हैं, इंपोर्ट करने के लिए आपका जो नेट हो प्रॉपर तरीके से चलना चाहिए। जैसे कि ऑनलाइन कुछ डिपेंडेंसी होती है, ये ऑनलाइन ही डाउनलोड करता है। बिल्ड फाइल में जो भी यहाँ पे प्रोसेस होता रहता है वो यहाँ पे शो होके आएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑनलाइन 115 MB की जो फाइल है, कुछ ग्रेडल्स फाइल यहाँ पे डाउनलोड कर रहा है प्रोजेक्ट के अकॉर्डिंग। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हो रहा है। थोड़ा सा वेट कर लेते हैं जब तक यहाँ पे प्रोजेक्ट इंपोर्ट हो रहा है, ठीक है। और यहाँ से हमारी जो फाइल्स है यहाँ पे कंप्लीट हो गई। होने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं सारी फाइल्स यहाँ पे आ चुकी है। यहाँ पे कुछ सेकंड का और लोडिंग ले रहा है, यहाँ पे हम देख लेते हैं। बाकी यहाँ पर जो ग्रेडल की स्क्रिप्ट की फाइल्स है यहाँ पे आ गई। RES के अंदर जाएंगे और एक चीज़ और यहाँ पे दिखाते हैं, हमारा जो सोर्स कोड के अंदर है डॉट ग्रेडल एंड डॉट आइडिया, इसके अंदर ही जो फाइल्स होती है उसके अंदर यहाँ पे डाउनलोड जो हो जाता है। तो यहाँ पे हो चुका है, इसको मिनिमाइज करेंगे। इसके बाद हमारा जो सोर्स कोड है कुछ इस टाइप से है। पहले हम इस प्रोजेक्ट को एक बार रन करके चेक कर लेते हैं कि हमारा जो प्रोजेक्ट है वो किस टाइप से शो हो रहा है। तो यहाँ पर डिवाइस मैनेजर पे आपको क्लिक कर लेना है। जो भी डिवाइसेस आपने डाउनलोड किए हैं वो यहाँ पे शो हो जाएंगे। तो कोई भी एक डिवाइस यहाँ पे ओपन कर लेते हैं, यहाँ पे अगर कोल्ड बूट नाउ कर लेते हैं। अदरवाइज यहाँ पर रन पे क्लिक करके भी आप इमुलेटर को ओपन कर सकते हैं। कोल्ड बूट नाउ करने से आपका जो इमुलेटर होगा पूरी तरह से रिफ्रेश हो जाएगा और रीस्टार्ट हो जाता है। अगर आप उसी टाइम पे अगर आप उसको प्ले करना चाहते हैं तो डायरेक्ट भी प्ले कर सकते हैं। तो फिलहाल यहाँ पे हमारा प्रोजेक्ट रन हो रहा है और उसके बाद यहाँ पर हम इसको ओपन कर लेते हैं। ये हमारी मेन एक्टिविटी की फाइल्स है। यहाँ पर लोडिंग हो रहा है, थोड़ा वेट कर लेते हैं। वैल्यूज़ में जाएंगे एंड लेआउट में सारी लेआउट्स की फाइल्स मिलेंगी।
पहले हम देखते हैं ऐप का नेम कैसे चेंज करते हैं। तो ऐप का नेम चेंज करने के लिए सिंपल सा यहाँ पे हमारा ऐप का नेम है, वैल्यूज़ के अंदर जाएंगे strings.xml। सबसे पहले आपको यहाँ पे है आरियस रिसोर्सेज फाइल्स, एंड इसके बाद यहाँ पे आपको जाना है वैल्यूज़ के अंदर string.xml के अंदर, और यहाँ पे जो ऐप का नेम है यहाँ पे आपको ऐप का नेम चेंज कर लेना है। तो यहाँ पे हम ऐप का नेम लिख लेते हैं, जो भी हमारा ऐप का नेम है। तो मेरे ऐप का नेम है कार रेसिंग गेम। यहाँ पर बैनर इमेज, बैनर यहाँ पर हम ऐड लगाएंगे, बैनर बॉटम में भी यहाँ पे लगाएंगे एंड नॉट ओवरलैप करेंगे। फिर यहाँ पे बैनर की आईडी जो है यहाँ पे ऐड आईडी, जो कि एडमोब की ऐड आईडी होती है, इसको यहाँ पे आप रिप्लेस कर देंगे तो आपका जो ऐड होगा वो शो होने लगेगा। तो एडमोब का बैनर ऐड एंड एडमोब का ऐड आईडी कैसे आपको मिलेगा, इसके लिए मैंने अलग से सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है, आप उसको देख करके क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे हम आपको दिखा भी देते हैं। तो मैंने एडमोब का पूरी तरह के एक अलग ही सेपरेट वीडियो बनाया, जिससे कि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आप कैसे अकाउंट क्रिएट करेंगे एंड कैसे यहाँ पे कोई भी ऐड आईडी क्रिएट करेंगे, क्रिएट करने के बाद यहाँ पे आपको किस तरह से दिखेगा, वो सारे प्रोसेस मैंने उसमें किया हुआ है, तो उसको आप देखिए। ठीक है, तो ये है वीडियो, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कर देंगे। यहाँ पे आपको अकाउंट क्रिएट करने के लिए मिलेगा एंड एडमोब का बैनर ऐड, सारे एड्स मैंने क्रिएट यहाँ पे किया हुआ है। उसके बाद से ऐप की सेटिंग भी किया हुआ है, फिर पेमेंट मेथड लास्ट में जो ऐड करना होता है वो सारी चीज़ें मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया हुआ है। तो अगर आपने उसको नहीं देखा है तो आप उसको देखिए, और देखने के बाद वहाँ पर जो अपनी आईडी है, आप आईडी क्रिएट करने के बाद आपको आईडी मिलेगी कुछ इस टाइप से, जो कि बैनर आईडी कुछ इस टाइप से मिलेगी, बीच में यहाँ पे आपको स्लैश लगा रहता है। और यहाँ पे जो इनेबल इंटर्शियल ऐड है, तो इंटर्शियल ऐड आपको यहाँ पर पेस्ट कर देना है। और यहाँ पे जो पब्लिशर आईडी है वो भी आपको पब्लिशर आईडी भी मिल जाएगी। वो सारी चीज़ें मैंने उस वीडियो में डिस्कस किया हुआ है, आप उसको पहले देखिए, उसके बाद यहाँ पे आप सारी चीज़ें आपको ऐड करना है। ठीक है, इसके बाद यहाँ पे प्राइवेसी पॉलिसी, तो प्राइवेसी पॉलिसी आपको कैसे ऐड करना है ये भी बहुत सिंपल सा है। तो प्राइवेसी पॉलिसी के लिए भी मैंने एक न्यू वीडियो बनाया हुआ है, अगर इसी वीडियो में बताएंगे तो काफ़ी लॉन्ग हो जाएगा, तो मैंने अलग से सारी वीडियो बनाई हुई है। आप देख सकते हैं प्राइवेसी पॉलिसी कैसे जनरेट करते हैं ऐप के लिए, आप इस वीडियो को देख सकते हैं और उसके लिए प्राइवेसी पॉलिसी जनरेट कर सकते हैं अपने एप्लीकेशंस में। ठीक है, यहाँ पे हो गया। इसके बाद से आपको अपनी ईमेल आईडी ऐड कर देना है, तो यहाँ से हम अपनी ईमेल आईडी ऐड कर लेते हैं। यहाँ पर ईमेल आईडी हमारी ऐड हो चुकी। इसके बाद नीचे आपको आना है और बाकी सारी चीज़ें परफेक्ट है। यहाँ पे स्प्लैश की जो टाइमिंग होगी यानी 5 सेकंड का दिया गया है, तो अगर आप चाहते हैं कुछ सेकंड का और कम करना तो आप यहाँ से कर सकते हैं। लाइक यहाँ पे 4 सेकंड का हम देना चाहते हैं, 400 का मतलब यहाँ पे 4 सेकंड है, यानी 4 सेकंड का यहाँ पर डिले होगा जब आपका स्प्लैश स्क्रीन ओपन होगा तो। ओके, बाकी सारी चीज़ें यहाँ पे और कुछ नहीं करना है। यहाँ पे एक बार कंट्रोल एस कर लेते हैं, सेव कर लेंगे। इसके बाद हम प्रोजेक्ट के बाद रन करके चेक कर लेते हैं। इससे पहले अगर कुछ बेसिक चीज़ें अगर आपको नहीं समझ में आती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, अदरवाइज इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे colors.xml में आएंगे, कलर्स में जो भी आप ऐप का कलर देना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको कलर कोड यहाँ पे प्रोवाइड करना होगा, तो आपका जो ऐप का कलर होगा यहाँ से चेंज हो जाएगा। ठीक है, बाय डिफ़ॉल्ट आप देख सकते हैं यहाँ पे ब्लू कलर है एंड यहाँ पे ग्रीन कलर है, लाइट ग्रीन, वाइट कलर्स। तो यहाँ पे कलर्स कोड होते हैं, आप कलर कोड के अकॉर्डिंग यहाँ पे आप चेंज कर सकते हैं अपने ऐप के कलर को। ओके, इसके बाद हमारे नेक्स्ट चीज़ है यहाँ पे हम लेआउट में हमें कुछ नहीं करना है। फिर हम देखेंगे अपने पैकेज नेम को कैसे चेंज करते हैं। तो पैकेज नेम चेंज करने के लिए सिंपल सा मेथड है, आपको आ जाना है नीचे। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा पैकेज नेम कुछ इस टाइप से है, com डॉट, यहाँ पे अभी बाय डिफ़ॉल्ट हमारा पैकेज नेम ये है। हम अपने पैकेज नेम के साथ इसको रिप्लेस करेंगे, तो पहले हम अपने प्रोजेक्ट को रन कर लेने देते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं 3 डिजिट में पैकेज नेम है। यहाँ पर इसको मिनिमाइज करते हैं, com डॉट दिस कुछ इस टाइप्स में है। लाइक यहाँ पे देख सकते हैं com डॉट जो कॉप डॉट गेम कुछ इस टाइप्स में हमारा पैकेज का नेम है। तो इसके लिए आपको सिंपल सा यहाँ पर 3 डॉट पे क्लिक करना है। अगर आपका जो है एक ही लाइन में पूरी तरीके से है, अगर आपको इसको एक्सपेंड करना चाहते हैं तो आपको नहीं पता कैसे करना है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पर मूव टू
ऑलवेज सेलेक्ट ओपन। हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं क्योंकि यहाँ पे कुछ चेंजेस हुई है। कॉम्पैक्ट मिडिल पैकेज ये है, कॉम्पैक्ट मिडिल पैकेज, ठीक है। अगर एक ही लाइन में है, कुछ इस टाइप में अगर आपके एंड्रॉयड स्टूडियो में आता है, क्योंकि फर्स्ट टाइम में ऐसे ही आता है एक ही लाइन में सारी, तो उसको पैकेज नेम चेंज करने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है। तो इसके लिए सिंपल सा मेथड है, आप सिंपल सा 3 डॉट पे क्लिक कीजिए एंड इसके बाद से ट्री अपीयरेंस, जो कि पहले एंड्रॉयड स्टूडियो का जो वर्जन था वो डायरेक्टली वहाँ पे दिया था कॉम्पैक्ट मिडिल पैकेज का, तो यहाँ पे कुछ इसके अंदर जाके दिया हुआ है, तो कोई इशू नहीं है, आप चेक कर लीजिए। फिर यहाँ पे जो है कॉम्पैक्ट मिडिल पैकेज, इस पर अनटिक कर देंगे। जैसे अनटिक करेंगे यहाँ पे पूरा जो है एक्सपेंड हो जाएगा कुछ इस टाइप्स में। अब यहाँ पे बहुत इजीली यहाँ पे पैकेज नेम को चेंज कर सकते हैं। लाइक यहाँ पे पैकेज नेम हम चाहते हैं कि यहाँ पे कॉम डॉट कार रेसिंग गेम ऐप, लाइक हम कुछ इस टाइप से अपने पैकेज नेम चाहते हैं। और आपको ध्यान रखना है कि आपका जो पैकेज नेम हो वो यूनिक होनी चाहिए। तो यूनिक नेम कैसे आप फाइंड आउट करेंगे, उसके लिए यहाँ पे हम अपने प्ले स्टोर का कोई भी एक ऐप ओपन करके दिखा देते हैं। ठीक है, हम एक फेसबुक का ऐप ओपन करके दिखा देते हैं कि इसका पैकेज नेम को कैसे हम फाइंड आउट करेंगे कि हमने जो पैकेज नेम चुना हुआ है या वो पैकेज नेम वो परफेक्टली यूनिक है या नहीं। तो इसको यहाँ से हटाएंगे, अपने पैकेज नेम को यहाँ पर सिंपल सा पेस्ट कर देंगे। क्योंकि अगर आपका पैकेज नेम यूनिक नहीं रहेगा तो आप प्ले स्टोर पे अपलोड करेंगे तो आपका अपलोड नहीं हो पाएगा, तो सारी मेहनत आपकी बेकार हो जाएगी। तो इसलिए पहले ही आपको ध्यान रखना है कि आपका जो पैकेज नेम हो, आपने जो यहाँ पे चूज़ किया वो यूनिक होनी चाहिए। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, आपको ये सारी चीज़ें ध्यान रखना होगा। ठीक है, तो ये हमारा पूरा हो गया URL। प्ले स्टोर पर जब अपलोड हो जाएगा तो यहाँ पे हमारा URL कुछ इस टाइप में शो होके आता है। ये पैकेज का नेम है, सिंपल सा कॉपी कर लेंगे। अब इस पैकेज नेम के साथ देख सकते हैं कोई भी ऐप अवेलेबल नहीं है। अगर इस पैकेज नेम के साथ कोई ऐप अवेलेबल रहता तो यहाँ पे वो ऐप शो होके आ जाता और उस पैकेज नेम को आप यूज नहीं कर पाते। तो इसलिए ध्यान रखना है कि आपको जो यूज कर रहे हैं वो यूनिक होनी चाहिए। इसके बाद यहाँ पे हम चेंज करेंगे। अब कॉम परफेक्ट है, कॉम में नहीं करेंगे, पहले हम प्रोजेक्ट को रन कर लेने देंगे, उसके बाद यहाँ पे चेंज करेंगे। क्योंकि अगर बीच में ही चेंज करने लगेंगे तो यहाँ पे एरर आएगा। हम देख सकते हैं लॉन्च सक्सीड हो गया। सबसे पहले स्प्लैश स्क्रीन शो होके आएगा, तो उसके कलर को कैसे चेंज करना है, उसको उसकी इमेज को कैसे चेंज करना है अभी हम आपको बताएंगे। पहले यहाँ पे रन करके सिंपल से देखते हैं। ठीक है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बैनर इमेज शो होके आ रहा है। बैनर इमेज यहाँ पे कुछ अभी टेस्ट ऐड शो होके आ रहा है। कैसे बैनर ऐड आपको लगाना है वो मैंने आपको बता दिया है। आपको अपना ओरिजिनल ऐड लगाएंगे तो परफेक्ट हो जाएगा। ओके, देन क्लिक ऑन हियर। तो आप देख सकते हैं कोई भी एक आप यहाँ से चूज कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको यहाँ पे मिलेगा इंस्ट्रक्शन, कुछ इस टाइप्स में कट करेंगे। म्यूजिक है तो म्यूजिक पे जैसे ही मैंने यहाँ पे क्लिक किया था यहाँ पे कट हो गया, स्टॉप हो गया म्यूजिक। और यहाँ पे इसको करेंगे तो ऑन हो जाएगा म्यूजिक। प्ले करेंगे तो आपको म्यूजिक सुनाई दे रहा होगा। ये हमारा इंटरशियल ऐड है। बैक जाएंगे, यहाँ पे आपको पहले चूज़ करना है 0 to 10, 0 to 10। यहाँ पे आपको कुछ यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलते हैं। फर्स्ट पे जाएंगे, फर्स्ट सेक्शन में, और यहाँ पे लेवल 1 है। अब यहाँ पे लेवल 1 पे हम इसको प्ले करेंगे। इसको ठीक है, यहाँ पे कॉइन्स भी मिलते रहेंगे साथ साथ में। और म्यूजिक हम यहाँ पे इसको स्टॉप कर देते हैं क्योंकि म्यूजिक इसका ज़्यादा होगा। ठीक है, और यहाँ पे देख सकते प्रोसेसिंग हो रहा है। इसको हम प्ले करते रहेंगे साथ साथ में। और अगर यहाँ पे कुछ नहीं करेंगे तो यहाँ पर ब्लास्ट हो जाएगा। ठीक है, एक सेकेंड, यहाँ पे हम इसको स्टॉप करेंगे। ये हमारा 36 पॉइंट यहाँ पे हमारा हो चुका है। और जैसे यहाँ पे बढ़ते जाएगा, यहाँ पे पॉइंट हमारे बढ़ते जाएंगे। और यहाँ पे देख सकते हैं डेंजर जोन में चला गया है। और आ जाने के बाद यहाँ पे हमारे सारे कॉइन्स यहाँ पे हमें दिख जाएंगे, कितने कॉइन्स हमारे हो चुके हैं। और यहाँ पर इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 0 to 10 ये हमारे सारे लेवल्स हैं। तो
देख सकते हैं कि 60 लेवल्स टोटल है। और इसके अलावा नेक्स्ट लेवल यहाँ पे आएंगे, ठीक है। ऐसे आप लेवल यहाँ पे कंप्लीट करते जाएंगे तो नेक्स्ट लेवल पे आप यहाँ से पहुँचते जाएंगे। तो इसमें लेवल वाइज आपको हार्ड लेवल, लो लेवल, यहाँ पे जैसे यहाँ पे इतने कॉइन्स आपको मिल जाएंगे तो आप यहाँ से कुछ शील्ड यहाँ पे आपको मिलेगा। तो काफ़ी अच्छा एप्लीकेशन है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में हम प्रोवाइड कर देंगे, वहाँ से देख करके आप देख सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन में कि जो एप्लीकेशन है वो किस तरह से शो हो रहा है। और उसके बाद आप इस एप्लीकेशन को अपने प्रोजेक्ट में यूज कर सकते हैं या फिर अपने प्ले स्टोर पे भी अपलोड कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। इसको कट करेंगे और यहाँ पे म्यूजिक है, म्यूजिक आप यहाँ से देख सकते हैं। फिलहाल म्यूजिक हम इसको यहाँ पे स्टॉप करेंगे। कंट्री वाइज आप यहाँ से इसको सिलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस है जो जैसा कि मैंने आपको बताया, इसको भी कट करते हैं, ठीक है। तो फिलहाल हम इसको यहाँ पे करेंगे बैक। यहाँ पे आर यू श्योर टू वांट टू क्विट, तो यहाँ से हम इसको अभी क्विट कर देते हैं, ठीक है। तो हमारा जो एप्लीकेशन है वो क्विट हो गया। चलिए अब हम यहाँ से हम देखते हैं इसके कस्टमाइजेशन पे। और कस्टमाइजेशन पे यहाँ पे हम आएंगे तो यहाँ पे मैंने ऐप का नेम आपको चेंज करना बता दिया। और इसके बाद हम देखेंगे यहाँ पे पैकेज के नेम को चेंज करना। तो पैकेज के नेम को चेंज करने के लिए सिंपल सा कॉम वाला है, इसको हम नहीं करेंगे कुछ भी टच। इस पर जाएंगे, राइट क्लिक करेंगे, रिफैक्टर, रीनेम, और यहाँ पर इसको हम लिखेंगे कार रेसिंग। यहाँ पर कार रेसिंग, ठीक है। रिफैक्टर करेंगे एंड डू रिफैक्टर। ठीक है, तो यहाँ से हमारा पैकेज नेम यहाँ पे चेंज हो चुका है, लेकिन यहाँ पे अभी देख सकते हैं अपडेट नहीं हुआ, उससे कोई इशू नहीं है, अभी अपडेट हो जाएगा। फिर से इस पर नीचे वाले पे जाएंगे, राइट क्लिक करेंगे, रिफैक्टर करेंगे, रीनेम करेंगे, यहाँ पर पेस्ट कर देंगे, क्लिक और रिफैक्टर एंड रीनेम, ठीक है। अब इसको एक बार यहाँ पे करेंगे कॉपी। यहाँ पे हो चुका सारे प्रोसेस। अब यहाँ पे जाएंगे, आपको नीचे आ जाना है और यहाँ पे आपको पेस्ट कर देना है उसी को, ठीक है, ऐसे। और यहाँ पे वर्जन है, करेक्ट वर्जन यहाँ पे 1 है एंड वर्जन का नेम 1.0.0 है, जो कि यहाँ इतना ही रहेगा। सिंक नाउ पे क्लिक कर देंगे। देख सकते हैं अभी यहाँ पे भी चेंज हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे हो जाने के बाद यहाँ पर प्रोसेस हो रहा है, उसको होने दीजिए। बाकी सारे स्टेप आप यहाँ से देख सकते हैं। नीचे जाएंगे एंड प्राइवेसी पॉलिसी वगैरह मैंने सारी चीज़ें आपको बता दिया है कैसे करना है, ठीक है। यहाँ पे हम जाएंगे प्राइवेसी पॉलिसी पे। तो जैसे आप आपसे URL ऐड कर देंगे तो आपका ऐड हो जाएगा इजीली, कोई इशू नहीं है। और एक चीज़ और है, यहाँ पे जो एसेट्स की इमेजेज है वो आप कैसे चेंज करेंगे। आप नीचे जाएंगे, यहाँ पे आइए, बैक जाएंगे, ये हमारा सोर्स कोड है, ऐप के अंदर जाएंगे, SRC में जाएंगे, मेन में जाएंगे एंड एसेट्स में आपको कुछ इमेजेज मिलेंगी। तो इसको व्यू पे जाइए और यहाँ पर इसको मीडियम आइकन पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑडियो की जो फाइल्स है यहाँ पे है, इतनी ऑडियो की फाइल आप यहाँ इसको रिप्लेस कर लेंगे अपने ऑडियो से, तो आपका ऑडियो चेंज हो जाएगा। बाकी अगर वही रहने देंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके बाद यहाँ पे CSS की फाइल्स है, उसमें आपको कुछ भी टच नहीं करना है, आपको इमेजेस के अंदर जाना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इतनी कुछ इमेजेज है, इसमें भी आप चाहें तो इस इमेज को आप चेंज कर सकते हैं। आपको सेम इमेज से इसको रिप्लेस कर देंगे तो आपका जो इमेज होगा वो चेंज हो जाएगा। बाकी यहाँ पर है फाइल्स, इस पर आपको कुछ भी टच नहीं करनी है, ठीक है। तो इतनी इमेज आप यहाँ से चेंज कर लेंगे। इसके बाद इसका जो लोगो है, लोगो आप यहाँ से चेंज करेंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं। मैनिफेस्ट के अंदर जाएंगे और यहाँ पर है मैप के अंदर आइकन के नेम से यहाँ पर ऐड किया गया है। तो आप चाहें तो ड्राइवर फोल्डर के अंदर रख सकते हैं इमेज, अपनी जो भी इमेज आपने बनाया हुआ है उस इमेज को, और उसके नाम से इसको रिप्लेस कर लेंगे। कैसे करेंगे वो हम आपको दिखाएंगे। तो यहाँ पे आपको RES के अंदर जाना है, ड्राइवर फोल्डर के अंदर। आप चाहें तो उस इमेज को आप यहाँ पे रख सकते हैं। और एक चीज़ और, यहाँ पे ड्राइवर फोल्डर के अंदर जो स्प्लैश की जो इमेज है
यहाँ पे हम आपको दिखा ही देते हैं। यहाँ पर आते हैं, ऐप के अंदर जाएंगे, SRC, मेन, RES एंड ड्राइवल। ठीक है, यहाँ पे अबाउट आइकन है और यहाँ पर स्प्लैश की इमेज है। तो इन दोनों इमेज को आप चेंज कर लीजिए अपने इमेज के साथ। तो आप अपने इमेज क्रिएट कीजिए और उसके बाद यहाँ पर सेम साइज एंड सेम नेम से आपको इस इमेज को रिप्लेस कर लेना है। तो आपका जो इमेज होगा वो यहाँ पे चेंज हो जाएगा, आइकन भी चेंज हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से आप यहाँ से आइकन और इमेज को चेंज कर लेंगे बहुत ही ईजी तरीके से। इसके बाद से मीप मैप में आप आएंगे, यहाँ पर आइकन है तो आइकन भी अभी इस पर राइट क्लिक करेंगे, न्यू पे जाएंगे, इमेज एसेट्स पे जाएंगे और जहाँ पे भी आपने न्यू इमेज को रखा हुआ है इस फोल्डर पे क्लिक करेंगे और उस फोल्डर पे आने के बाद यहाँ पे आपको रिप्लेस कर लेना है। इस पर हम क्लिक करते हैं। तो अभी मैंने इमेज बनाया नहीं है तो फिलहाल हम कुछ और ऐड कर लेते हैं। लाइक यहाँ पे क्लिप आर्ट है, हम एक क्लिप आर्ट आपको बनाना सिखाएंगे। क्लिप आर्ट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे हम टाइप कर लेते हैं कार। तो यहाँ पे कुछ क्लिप आर्ट यहाँ पे प्रोवाइड किए जाते हैं एंड्रॉयड के अकॉर्डिंग। तो ज़रूरी नहीं है कि आप क्लिप आर्ट ही ऐड कीजिए, आप अपना इमेज ऐड कीजिए, अपना लोगो ऐड कीजिए और बनाने के बाद ही आप यहाँ पे जो इसका लोकेशन आप लोकेशन पास कर देंगे तो यहाँ पे जो लोगो होगा यहाँ पे इजीली चेंज हो जाएगा। ठीक है, हम इसको यूज कर लेते हैं, ओके पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद बैकग्राउंड का लेयर जो है उसको रहने देंगे, फोरग्राउंड इमेज। ठीक है, इसके कलर को थोड़ा सा हम चेंज कर लेंगे। कुछ इस टाइप्स में दिख रहा है, आप देख सकते हैं। इसके साइज को कहा चाहे तो यहाँ से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। ठीक है, तो आप और अच्छा इमेज बनाइए, अपने कैनवा का यूज़ कर सकते हैं या फ्लैट आइकन से भी आपको मिलते हैं इमेजेस, आप वहाँ से भी बना सकते हैं। मैंने यहाँ पे जस्ट डेमो के लिए यहाँ पे लिया है। बस यहाँ पर हम लिख देते हैं 56। इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे एंड फिनिश कर देंगे। तो यहाँ पे जो लोगो होगा यहाँ पे चेंज हो जाएगा। ठीक है, अदरवाइज अगर आपको कोई इशू आता है तो आप यहाँ से चाहें तो इसका जो लोकेशन है, लोकेशन आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। अपने ड्राइवर फोल्डर के अंदर कोई नेम का लोगो ऐड कर दीजिए। यहाँ पर RES के अंदर जाएंगे, ड्राइवर फोल्डर के अंदर जाएंगे, यहाँ पर उस इमेज को आप ऐड कर देंगे और यहाँ पर जो लोकेशन आप दे देंगे तो उसका जो इमेज होगा यहाँ से चेंज हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से बहुत ईजी तरीके से आप यहाँ से कर लेंगे। आप देख सकते हैं IC लॉन्चर के अंदर IC लॉन्चर के नेम से आ रहा है, तो इसको आप यहाँ से भी देख सकते हैं। लाइक यहाँ से हम आपको करके दिखा देते हैं। तो यहाँ पे लोगो है, यहाँ पे चेंज हो गया। ठीक है, ऐसे भी कर सकते हैं, बहुत सारे मेथड से आप चेंज कर सकते हैं। आपको सारे मेथड आपको आनी चाहिए। इसके बाद से जो एडमोब का ऐड की ID होती है, तो ऐड की ID आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं। ऐड की ID कैसे जनरेट करना, वो आपको एडमोब का जब अकाउंट क्रिएट करेंगे तो उसी में आपको सारी चीज़ें मिल जाएगी। तो आपकी इन सारी चीज़ों में आप कंफ्यूज ना हो। अब हमारा सारा स्टेप कंप्लीट हो चुका है। इसमें मैंने आपको सारी चीज़ें ऑलमोस्ट बता दिया है। इसके बाद फिर से अब इस प्रोजेक्ट को एक बार रन करके देखेंगे। ठीक है, तो ये हमारा ऐप था कार रेसिंग, ये वाला देख सकते हैं। इसका जो नेम है बस नेम चेंज हुआ था, इसका लोगो चेंज नहीं हुआ था। तो अब देखेंगे कि हमारा लोगो भी चेंज हो जाएगा। यहाँ पर बिल्ड वाले में देखेंगे, ये है रन। ये कंसोल होता है, आप इसको कंसोल भी देख सकते हैं। आप VS कोड का भी यूज कर सकते हैं, तो उसमें आपको कंसोल ज़्यादा अच्छे तरीके से दिखता है, तो उसका भी आप यूज़ कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। या फिर एंड्रॉयड स्टूडियो का, एंड्रॉयड स्टूडियो के लिए आपको बिल्ड के लिए यूज़ करना पड़ता है, तो आप दोनों का यूज़ कर सकते हैं। आपको दोनों आनी चाहिए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा जो है लोगो चेंज हो चुका है और इसके बाद यहाँ पे स्प्लैश स्क्रीन भी चेंज हो जाएगा जब आप उसको रिप्लेस कर लेंगे। तो इसके बाद ये जो इमेज था, ये इमेज भी मैंने आपको बता दिया कैसे चेंज करना है।
होने के बाद आपके मोबाइल फ़ोन में काफ़ी अच्छी तरीके से पूरा परफेक्टली यहाँ पे दिखेगा। साइड साइड से आप दिख रहे होंगे कि यहाँ पे कट रहा है, बट आपके मोबाइल के अकॉर्डिंग यहाँ पे फिट हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे इसको प्ले करेंगे और प्ले हो जाने के बाद यहाँ पर प्ले होगा। यहाँ पे आपका ऐड मोड का अपना ओरिजिनल ऐड आपका शो होके आएगा, जब आप इसको अपने से रिप्लेस कर लेंगे। मैंने आपको बता दिया कैसे रिप्लेस करना है, बाकी सारी चीज़ें सेम है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर कुछ और चेंज करना चाहते हैं तो और कर सकते हैं। यहाँ पे लॉक्ड है एंड न्यू सेक्शन ड्राइव 150 किलोमीटर, कितना आप करेंगे यहाँ पे इसको लॉक्ड कर सकते हैं। नेक्स्ट पे जाएंगे तो नेक्स्ट में आपको नेक्स्ट लेवल पे जाएगा। ये आपको इतनी सारी चीज़ें आपको मिलेंगी, ठीक है। तो इसको आप यहाँ से प्ले कर लेंगे, थोड़ा प्ले करके आपको दिखाते हैं। बैक जाएंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे लॉक्ड हो चुका है, तो इसको हम करेंगे अनलॉक्ड। पहले हम बैक पे जाएंगे, ये फर्स्ट वाला पहले स्टेप हमें प्ले करना पड़ेगा, उसके बाद ही हमें लेवल्स वाइज हमें प्रोवाइड किया जाएगा। फर्स्ट लेवल कंप्लीट होने के बाद ही आप सेकेंड लेवल पे जा सकते हैं। सॉन्ग यहाँ पे म्यूट कर सकते हैं, यहाँ पे जितना मीटर से यहाँ पे जा रहा है और जितने कॉइन्स आप अर्निंग करेंगे वो जाएगा और यहाँ पे आपको ये सारी स्टेप आपको मिलते जाएंगे, इसको आप देख सकते हैं। फिलहाल यहाँ पे हम करेंगे स्टॉप, अभी के लिए पॉज कर लेंगे और इसको हम यहाँ पे क्लोज कर लेंगे, ठीक है। तो इस तरह से बहुत ईजी तरीके से आप इस गेम को प्ले कर सकते हैं, गेम को बना सकते हैं और इसको आप अपलोड कर सकते हैं। तो इस टाइप का अगर कोई एप्लीकेशन आपको बनवानी हो तो आप हमें इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, या फिर इसी वो एप्लीकेशन को अगर आपको मॉडिफाई करवाने हो तो आप करवा सकते हैं। फिलहाल यहाँ पे हम इसका APK भी आपको जनरेट करके दे देते हैं, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उसका डेमो जो है अपने मोबाइल फ़ोन में रन करके देखिए। तो बिल्ड पे जाएंगे और यहाँ पे बिल्ड बंडल पे क्लिक करेंगे एंड बिल्ड APK पर क्लिक कर देंगे। यहाँ से हमें जो होता है कि डीबग APK प्रोवाइड किया जाता है। डीबग APK का मतलब कि आपको डेमो APK है, आप अपने मोबाइल फ़ोन में रन करके इसको देख सकते हैं। तो मेनली बस एंड्रॉयड के लिए है, iOS के लिए नहीं है। अगर iOS के लिए चाहिए तो iOS के लिए हम अलग से कोडिंग करना होता है। यहाँ पे बस हमने एंड्रॉयड के लिए ये भी बनाया है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा बिल्ड APK जनरेट हो रहा है। इसके बाद अब प्ले स्टोर पे अपलोड कैसे किया जाता है और प्ले स्टोर के लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट होती है, तो उसके लिए मैंने अलग से सारी सेपरेट वीडियो बनाई हुई है, आप यहाँ से देख सकते हैं। तो प्ले स्टोर के लिए साइंड APK फाइल यानी कि साइंड बंडल फाइल अपलोड करना होता है, जिसका एक्सटेंशन .abb होती है। तो उसको आप यहाँ से देख सकते हैं। उसको कैसे जनरेट करना है वो भी हम आपको यहाँ से दिखा देते हैं। मैंने अलग से सारी सेपरेट वीडियो बनाई हुई है। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कैसे साइंड APK फाइल बनाते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने प्रॉपर तरीके से मैंने इस वीडियो में मेंशन किया हुआ है। उसके बाद से ऐप का स्क्रीनशॉट कैसे जनरेट करते हैं वो भी मैंने यहाँ पे बताया हुआ है। और इसके बाद यहाँ पे प्ले स्टोर पे कैसे अपलोड करना है, तो अपलोड करने का वीडियो ये है। पब्लिश कैसे प्ले स्टोर पे पब्लिश करते हैं, तो इसको आप देख सकते हैं। इन सब का जो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक प्रोवाइड हो जाएगा स्टेप बाय स्टेप, आप उसको इजीली देख के अपलोड कर सकते हैं। और कोई आपको क्वेश्चंस है या कोई भी आपको डाउट रहता है तो आप मेरे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं या फिर कमेंट में भी कमेंट कर सकते हैं। तो हम ऐसे देख सकते हैं कि अभी बिल्ड हो रहा है, थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। बिल्ड होने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है। सो गाइस आप यहाँ से देख सकते हैं बिल्ड सक्सेसफुल हो गया और इसके बाद से बिल्ड APK फाइल यहाँ पे हमारा जनरेट होके आ गया। इसके पे सिंपल सा लोकेट पर क्लिक कर देंगे तो इसका जो लोकेशन है आपको मिल जाएगा बिल्ड APK फाइल्स का। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से इसको देख सकते हैं। तो इसका लोकेशन आप यहाँ से भी देख सकते हैं, यहाँ से लोकेशन भी आपको दिखा देते हैं। पहले इस प्रोजेक्ट को थोड़ा हम स्टॉप कर देते हैं। मेन के अंदर जाएंगे, यहाँ पर बैक जाएंगे। पहले यहाँ पर बिल्ड के अंदर आपको मिल जाता है आउटपुट के अंदर एंड APK के अंदर डीबग APK फाइल। ये है हमारी डीबग APK फाइल। अब इस APK का नेम भी आप सिंपल सा चाहें तो चेंज कर सकते हैं। जस्ट APK का नेम चेंज हुआ है, इससे कोई इशू नहीं होता है। इसके बाद इस APK का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड हम कर देंगे, आप उस APK को अपने मोबाइल फ़ोन में रन करके चेक कर सकते हैं।
एप्लीकेशन को क्रिएट करने से पहले। आई होप कि आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अगर कोई भी आपको डाउट रहता है या फिर कोई भी आपको क्वेश्चंस रहता है तो आप हमारे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, अदरवाइज कमेंट बॉक्स में भी कमेंट कर सकते हैं। थैंक यू।